हेलो एवरीवन, वेलकम टू द न्यू ब्लॉग एंड आई होप आप सब अच्छे होंगे। सो यार, आज के ब्लॉग की शुरुआत करते हैं। अभी अपन निकले हैं मार्केट के लिए, एक इलेक्ट्रॉनिक सामान लेने आए हैं। तो चलते हैं इधर से और सामान लेते हैं, फिर मिलते हैं आपसे। पहुंच गए हैं दुकान और इधर से लेंगे हम 2 MCB, क्योंकि मशीन की फिटिंग हो रही है इसलिए MCB लेने आए हैं, तो उधर ज़रूरत है। ये है MCB, अब इनके बॉक्स और ले लेते हैं, फिर निकलते हैं घर पे, फैक्ट्री मतलब। सामान ले लिया, अब चलते हैं फैक्ट्री। चलते हैं। तो ये वाली यूनिट और ये सारी यूनिट इधर लग गई हैं। ये लगी है नई वाली MCB जो हम लेकर आए थे आज। ये यूनिट इधर शिफ्ट हो गई है अब दूसरी जगह, मतलब दूसरे हॉल में। 2 hours later. ये गई एक मशीन जिसकी अनबॉक्सिंग हो रही है अभी। अनबॉक्सिंग हो रही है इसकी। ये पेटी पैक आई है पूरी। यही कहानी इधर भी रहेगी। हाँ वही तो। खुले नहीं है क्या? लगाना पड़ेगा, रुक जाओ। इसमें थोड़ा मार दो ऊपर। हट जा। खोलना पड़ा। अब उस साइड से लगेगा। इधर से थप्पड़ मारो, वो थोड़ा मारो इधर से, थोड़ा लग जाएगा ना तो खिंच पूरा खिंच जाएगा। ये कह रहा हूँ, हाथ हटा लो। हटियो। इतना बढ़िया ना करे ना तो मशीन ही नहीं पहुँची। ये नहीं छूना है, इतनी इससे जोड़ नहीं आना है। अरे नीचे भी कस रहे हैं अभी। 4 मिनट तो लगे लगे। मशीन को अनरैप करते हुए कैंची होगी। क्या होगा कैंची?
पाव वाली प्रोडक्ट्स की अनबॉक्सिंग तो बहुत देखी होगी, मशीन की अनबॉक्सिंग देखो। अपन घर आ चुका है एंड अभी थोड़ी देर बैठेंगे, फिर मिलते हैं आपसे। घर पे आ गए थे एंड आपने देखा यार टफ़ी थोड़ा सा डरा हुआ है, शादी वगैरह बम पटाखे वगैरह हो रहे हैं तो इस वजह से। एंड उसके ऊपर हाथ फिराओ ना तो वो टांग हिलाने लगता है अपनी। एंड यार आज आपने देखा होगा कि नई मशीन आई है और उसकी अनबॉक्सिंग कर दी है और वो चल चुकी है। सो घर आ गए थे, खाना पीना खा लिया है, अब इस ब्लॉग को इधर ही एंड करते हैं। कल मिलते हैं किसी नए ब्लॉग के साथ। इफ़ यू लाइक द ब्लॉग डोंट फॉरगेट टू लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। तब तक के लिए गुड बाय।